हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। अगर आपने स्मूथनिंग या रिबॉन्डिंग करवाई है उसके बाद आपके बाल काफ़ी ज़्यादा डैमेज और ड्राई हो गए हैं तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ लॉरियल सीरी एक्सपर्ट एब्सोल्यूट रेंज हेयर मास्क। इसका छोटा सा रिव्यू प्लस इसका फुल डेमो मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि ये इस मास्क के आपके बालों के लिए क्या बेनिफिट्स है, इस मास्क को आप कैसे यूज़ करें। फुल डिटेल में इसका छोटा सा रिव्यू फुल डेमो शेयर करूँगी। वीडियो हेल्पफुल लगेगी, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स ये लॉरियल प्रोफेशनल का एब्सोल्यूट रिपेयर हेयर मास्क है। इस मास्क के आपके बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे बेनिफिट्स हैं। अगर आपने स्मूथनिंग करवाई है, रिबॉन्डिंग करवाई है, उसके बाद आपके बाल काफ़ी ज़्यादा रफ और डैमेज हो चुके हैं, बालों में कोई शाइनिंग नहीं है, आपको स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम हो चुकी है, तो आप इस मास्क को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए क्योंकि इसमें गोल्ड क्यूनिया है प्लस इसमें प्रोटीन है जो कि आपके बालों को काफ़ी ज़्यादा हेल्थी एंड लॉन्ग एंड स्ट्रॉन्ग बनाने में हेल्प करेगा। जब हम स्मूथनिंग करवाते हैं, स्मूथनिंग के बाद हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं, बाल में कोई शाइनिंग नहीं रहती, तो ये बालों में एक शाइनिंग भी लाएगा। 820 रुपीज़ इसका प्राइस है। तो फ्रेंड्स आपको डिस्काउंट में भी मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो सब कुछ इसमें मेंशन है कि आप इसे कैसे यूज़ करें। तो इस मास्क में मेंशन है कि आपके बालों को काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट एंड शाइनी बनाने में हेल्प करेगा। जब हम स्मूथनिंग करवाते हैं, स्मूथनिंग के बाद हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं, हमारे बालों में कोई शाइनिंग नहीं रहती, जो हमारे बालों के नीचे लेंथ होती है, एंड्स होते हैं, वो भी काफ़ी ज़्यादा हमारे डैमेज हो जाते हैं। इसके कारण हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाते हैं। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा क्रीमी मास्क है, बालों में काफ़ी ज़्यादा अच्छे से ऑब्जर्व हो जाता है। रिज़ल्ट इसके इतने ज़्यादा अच्छे आए थे, तो आप इसे ट्राई करके देखिए। आप देख सकते हो इसकी जो कंसिस्टेंसी है बहुत ही ज़्यादा क्रीमी है, बालों में क्विकली ऑब्जर्व हो जाता है। तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। जब आपने स्मूथनिंग करवाई है, स्मूथनिंग के बाद कोई अच्छा मास्क ट्राई करना चाहते हैं तो इसे ट्राई कर सकते हैं। थोड़ा सा एक्सपेंसिव है बट रिज़ल्ट इसके काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक ये वाला मास्क आपका चल जाएगा। अगर आपने स्मूथनिंग करवाई है उसके बाद आप इसकी कंप्लीट रेंज भी ट्राई कर सकती हैं। इसका शैम्पू और सिरम भी आता है, तो आप चाहे तो इसकी कंप्लीट रेंज भी ट्राई कर सकते हैं। मेरे पास इसकी कंप्लीट रेंज है तो उसकी वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो वीडियो को, ये वाली वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। बालों की लेंथ पे और स्कैल्प पे इस मास्क को आपको लगाना है। जब हम कोई भी हेयर मास्क को या कोई भी हेयर पैक को ट्राई करते हैं, आपको ध्यान रखना है कि ज़्यादा गंदे बालों पे आपको इसको नहीं लगाना है। बाल आपके बिल्कुल नीट एंड क्लीन होने चाहिए, बालों में कोई भी ऑयल नहीं होना चाहिए। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। एज अ कंडीशनर भी आप इस मास्क को ट्राई कर सकते हैं। बालों की लेंथ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे से आपको इसको लगाना है। जितनी ज़रा अच्छे तरीके से स्कैल्प पे और बालों की लेंथ पे आप इस मास्क को लगाएंगे उतना ज़रा अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। क्योंकि फ्रेंड्स हम जब स्मूथनिंग करवाते हैं, चाहे रिबॉन्डिंग करवाते हैं, चाहे कैरेटिन करवाते हैं, उसके बाद हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा डैमेज और ड्राई हो जाते हैं क्योंकि हमारे बालों पे काफ़ी ज़्यादा केमिकल वाले प्रोडक्ट यूज़ होते हैं। हमारे बालों को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेट किया जाता है, स्ट्रेच किया जाता है, उसके कारण हमारा हेयर फॉल भी होता है। हेयर फॉल को भी 90% तक ये कंट्रोल कर देगा। तो वीडियो का अंत तक ज़रूर देखिएगा। रिजल्ट मैं आपके सामने शेयर करूँगी कि हेयर फॉल को इसने कितना हद तक कम किया है। आप देख सकते हो स्कैल्प पे भी इस मास्क को आपको लगाना है क्योंकि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आपके बालों को इतना ज़्यादा ये सॉफ्ट और शाइनी बना देगा। थोड़ा सा एक्सपेंसिव है बट काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक ये वाला मास्क आपका चल जाएगा। 1 ईयर से तो ज़्यादा ये मास्क आपका चल जाएगा। इसकी कंप्लीट रेंज भी आप ट्राई कर, क्योंकि जो इसका शैम्पू है और सिरम है उसका जो रिज़ल्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। उसकी भी फुल डिटेल में रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मैं उसकी वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। आप देख सकते हो जो बालों की लेंथ होती है, जो नीचे एंड्स होते हैं, उस पर आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे से इस मास्क को लगाना है क्योंकि नीचे ही हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा डैमेज हुए होते हैं। और स्कैल्प पे भी आप इस मास्क को अच्छे से लगाएं क्योंकि हमारा हेयर फॉल भी स्कैल्प से होता है, रूट से हमारा हेयर फॉल होता है। तो आपको अच्छे से इस मास्क को अपने बालों पर रखना है। 10 से 15 मिनट तक आप इस मास्क को रख सकते हैं। एज अ कंडीशनर भी इस मास्क को आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई कंडीशनर नहीं है तो आप एज अ कंडीशनर इस मास्क को ट्राई कर सकती हैं। ज़्यादा गंदे बालों पे इस मास्क को आपको नहीं लगाना है। जो इस मास्क की कंसिस्टेंसी इतनी ज़्यादा क्रीमी है, क्विकली बालों में ऑब्जर्व हो जाता है और रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा मिलता है। अगर आपके बालों में वेव आना स्टार्ट हो गया स्मूथनिंग के बाद, मुझे काफ़ी ज़्यादा कमेंट आता है कि हमने स्मूथनिंग करवाया है और उसके बाद हमारे बालों में एक बैंड और वेव पड़ चुका है, तो अगर आप ये मास्क को ट्राई करेंगे जो भी आपके बालों में बैंड और वेव होगा वो भी काफ़ी हद तक चला जाएगा।
तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। आप देख सकते हो मैं बिल्कुल आपको पास से दिखा रही हूँ कि इस मास्क को आपको कैसे अपने बालों पे लगाना है। यही कुछ टिप्स होती हैं, अगर आप इन्हें फॉलो करेंगे तो मास्क आपका काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट देगा। तो आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से इस मास्क को आपको अपने बालों की लेंथ पे जो नीचे एंड्स होते हैं उस पे लगाना है। थोड़ा सा एक्सपेंसिव है मास्क, बट काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक आपका ये चल जाएगा, क्योंकि हम जब स्मूथनिंग करवाते हैं स्मूथनिंग के बाद हमारे बाल काफ़ी डैमेज हो जाते हैं। 10 से 15 मिनट तक इस मास्क को बालों पे रखना है। फिर बाद में सिंपल पानी से ही आपको अपना हेयर वॉश करना है। कोई भी शैम्पू हमने यूज़ नहीं करना है। जब आप मास्क के बाद शैम्पू यूज़ कर लेंगे तो रिज़ल्ट इतना ज़्यादा अच्छा नहीं आएगा। पहले आप अपने बालों को धोकर ही इस मास्क को अपने बालों पे लगाएं, बाद में सिंपल पानी से ही अपना हेयर वॉश कर लें। हेयर वॉश के लिए ज़्यादा ठंडा ना ही ज़्यादा गर्म पानी आपको यूज़ करना है। ज़्यादा गर्म पानी हम यूज़ करेंगे तो हमारा हेयर फॉल भी हो सकता है, हमारे बाल इससे वीक भी हो सकते हैं। तो अच्छे से मास्क को बालों में से आपको निकाल लेना है। तो जब आपके बाल 50% ड्राई हो जाए सिरम आपको लगाना है। सिरम आप कोई भी लगा सकते हैं जो आपको सूट करे। मेरे पास ये वाला स्ट्रीक्स का हेयर सीरम है, तो मैं आपको काफ़ी सारे वीडियोस में शेयर करती हूँ कि मैं यही सीरम लगाती हूँ। बट मेरे पास अब लॉरियल का भी सीरम है, उसकी वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। सीरम को बालों की लेंथ पे लगाना होता है। आप देख सकते हो बिल्कुल पास से मैं आपको दिखा रही हूँ। 50% जब आपके बाल ड्राई हो जाए तो सीरम आप लगा सकते हैं बालों की लेंथ पे। सीरम लगाना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सीरम से भी आपका हेयर फॉल काफ़ी हद तक 90% तक कम होता है। तो आप अपनी हेयर केयर रूटीन में सीरम का ज़रूर ऐड कीजिए जब आपने स्मूथनिंग या रिबॉन्डिंग करवाई है। अगर आपने स्मूथनिंग या रिबॉन्डिंग भी नहीं करवाई है तब भी आप इस मास्क को और सीरम को ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स हर कोई चाहता है कि हमारे बाल स्मूथ और शाइनी हो, हमारा हेयर फॉल भी बिल्कुल ना हो। तब भी आप इस मास्क को ट्राई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो रिज़ल्ट आपके सामने, एक भी बाल नहीं निकला है। इस मास्क के इतने ज़्यादा अच्छे रिज़ल्ट हैं, तो आप इसे डेफिनेटली एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। तो आप अपना जो भी एक्सपीरियंस होगा वो भी कमेंट सेक्शन में मेरे साथ शेयर कीजिए कि इस मास्क का आपको कैसा रिज़ल्ट मिला। मैं आपको बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ बालों में कितनी ज़रा अच्छी शाइनिंग है। एंड से जो हमारे बालों की लेंथ होती है वो भी काफ़ी ज़रा हेल्थी लग रही है, बालों में शाइनिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी आ चुकी है। तो आप देख सकते हो मैंने बिल्कुल आपको पास से दिखाया, ईच एंड एवरी डिटेल इस मास्क की मैंने आपके साथ शेयर की है। तो आप देख सकते हो इतने ज़रा अच्छे बाल लग रहे हैं। तो वीडियो हेल्पफुल लगेगी, वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलती हूँ मैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, बाय।